तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से हमारे इस वीडियो में। जैसा कि आप लोग को पता है, डेली आप लोग के लिए आरआरबी एनटीपीसी का प्रीवियस ईयर करवा रहे हैं। तो डेली आप लोग के एक सेट करवाते हैं प्रीवियस ईयर एनटीपीसी का। ये 7/4/2021 का प्रीवियस ईयर है, ठीक है। और आप लोग अगर आरपीएफ का भी प्रीवियस ईयर देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो वाले सेक्शन पर जाइएगा, तो वहाँ पे आप लोग को सारा वीडियो मिल जाएगा। और करंट अभी जो है अभी भी चला रहे हैं, तो 60 वीडियो आप लोग को प्लस मिलेगा। और इससे पहले एनटीपीसी का जो है आज जो है 15वां सेट है, ठीक है। लेकिन टोटल जो है आप लोग का आज जो सेट लगा के 17 सेट हो जाएगा, क्योंकि आज जो है 16वां सेट है। इससे पहले जो है 15 सेट करवा दिए हैं, ठीक है। और 17 सेट नंबर का भी करवा दिया है। ये 16 का जो है एक दिन का वीडियो बनाया तो उसका आवाज़ नहीं आ पाया था, तो इसी कारण आज 16 सेट का करवा रहे हैं, ठीक है। चलते हैं पहला क्वेश्चन की ओर। और यहाँ पे आप लोग को रीजनिंग से क्वेश्चन और मैथ से क्वेश्चन और जीके जीएस से जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन जो है आप लोग को करवाते हैं। तो 40 क्वेश्चन जो है आप लोग का जनरल अवेयरनेस का रहता है और 30 क्वेश्चन जो है रीजनिंग का। तो ये दोनों करवाते हैं 70 क्वेश्चन, और बाकी 30 का जो किसी और वीडियो में वीडियो जो है मैथ का अलग से भी मिलेगा, ठीक है। तो चलिए, और टेलीग्राम ज्वाइन करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से ज्वाइन कर लेते हैं। इसको अगर बनाना है, ठीक है, तो इसके लिए जो थोड़ा सा यहाँ पे बताने में नहीं बनता है, तो इस तरीके का जो सवाल है उसको नहीं बताते हैं। जैसे कि एम और एन इस तरीके से जो लिखा गया है, इनको इसका, तो इसी तरह से इनको जो है इसमें से कौन सा लिखा जाएगा, तो इसका जो राइट आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी के गिरफ्तार होने के बाद साल्ट वर्क्स पर हमला करने हेतु की गई यात्रा का नेतृत्व किसने किया था? तो नेतृत्व जो है आवास तेवजी ने किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत केवल 12 रुपये के प्रति वर्ष प्रीमियम जो है दुर्घटना वर्ष मृत्यु जोखिम कवर प्रदान किया जाएगा, तो वो 2 लाख का मृत्यु जोखिम जो है प्रदान किया जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अपने पहले 3 अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टेस्ट मैच में लगातार 3 टेस्ट शतक बनाने वाले भारतीय बल्लेबाज का नाम क्या है? तो भारतीय बल्लेबाज का नाम जो है मोहम्मद अजहरुद्दीन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा प्रकाश के परिकरण का एक उदाहरण है? तो आकाश का रंग, नीला रंग जो है वो परिवर्तन का उदाहरण है। नेक्स्ट, कौन सा कोशिका प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश ऊर्जा का उपयोग करता है? तो उपयोग करता है हरित लवक जो है उपयोग करता है। नेक्स्ट, संयुक्त राष्ट्र विश्वविद्यालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो वो जापान में स्थित है। कहाँ स्थित है? जापान में। नेक्स्ट, सिपाही विद्रोह के दौरान गवर्नर जनरल कौन थे? तो वो लॉर्ड कैनिंग जो है वो थे। नेक्स्ट है, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे 35, 40 और 60 विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में 7 शेष बचता है। तो ये जो है इसका राइट आंसर 847 होगा। सभी को विभाजित करना पड़ता है, तो उसमें 7 जो शेष बचेगा वो 847 में बचेगा। नेक्स्ट, उस विकल्प का चयन करें जिसका मलयालम से वही संबंध है जो उड़ीसा का उड़िया से संबंधित। ये देख सकते हैं केरल का जो है मलयालम भाषा, उसी तरह से उड़ीसा का भाषा जो है उड़िया चलता है। नेक्स्ट, इनमें से कौन सी गतिविधि ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए जिम्मेदार नहीं है? तो वो परिवहन के लिए सोलर कार का उपयोग करना वो जिम्मेदार नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी ने किस साम्राज्य को चेरी नाम से दिया गया था? तो वो अवध साम्राज्य जो है वो चेरी नाम से दिया गया था। नेक्स्ट कथन धारणाएं से, तो क्या क्वेश्चन है, कमरे को रोगाणु मुक्त बनाए रखने के लिए कृपया आपातकालीन वार्ड से बाहर निकलते समय वार्ड के सभी दरवाजे बंद रखें। अस्पताल के आपातकालीन वार्ड के पास मौजूद एक सूचना पट है। धारणा क्या है? आपातकालीन वार्ड के दरवाजे को खुला छोड़ने से रोगाणु वार्ड में प्रवेश कर जाएंगे। और दूसरा धारणा है, लोगों को इस सूचना पर ध्यान देने की संभावना है। तो सही बात है, दोनों जो है सही है। धारणाएं 1 और दोनों निहित करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन किसके द्वारा किया जाता है? तो वो किया जाता है संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट, श्रुत संहिता किस विषय से संबंधित है? तो वो चिकित्सा एवं शल्य चिकित्सा से संबंधित है। नेक्स्ट है, यूनिक्स, MS, DOS, लिनक्स इनमें से किसके उदाहरण है? तो वह ऑपरेटिंग सिस्टम के एक उदाहरण है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विवेकानंद शिला स्मारक कहाँ स्थित है? तो वो कन्याकुमारी में स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा देश आसियाना का सदस्य नहीं है? तो जो सदस्य भारत नहीं है। कौन सा? भारत नहीं है। नेक्स्ट है, इनमें से किस समिति अनुशंसाओं के आधार पर भारत में NSE की स्थापना की गई थी? तो वह की गई थी फेरवानी समिति की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नई रोशनी योजना खालिस्तान की महिलाओं की सशक्तिकरण हेतु शुरू की गई एक सरकारी कल्याणकारी योजना है, तो वो है अल्पसंख्यक वर्ग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा में UNIDO की स्थापना हेतु वर्ष में प्रस्ताव पारित किया, तो वो प्रस्ताव पारित किया था 1966 में पारित किया था। नेक्स्ट है, उस विकल्प का चयन करें जिसे निम्नांकित वेन आरेख सर्वोच्चतम ढंग से निरूपित करता है। तो क्या बोल रहा है? वर्ष, महीना, मौसम, ये नहीं होगा।
अपराधी चोर पुलिस, अपराधी चोर पुलिस, अपराधी चोर नहीं होगा, ये गलत है। गेहूं फसल अनाज, ये हो जाएगा, ठीक है। डॉक्टर नर्स अस्पताल, ये भी नहीं होगा, राइट आंसर ये हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जैसे ये हो गया फसल, ये हो गया अनाज, ये हो गया गेहूं, ठीक है, तो ये हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इनमें से किसने भारत में 19वीं शताब्दी के अंत में फ्लैग की जांच करने में विफलता के कारण पूना के पुलिस कमिश्नरेट की गोली मारकर हत्या कर दी? तो वो दामोदर चपकेर ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। न्यूक्लियर पावर कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड NPCIL का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो वो मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट है, लोकतांत झील किस राज्य में स्थित है? मणिपुर में स्थित है। नेक्स्ट है, नाभिकीय रिएक्टरों में ईंधन के रूप में इनमें से किसका उपयोग किया जाता है? तो उपयोग जो किया जाता है यूरेनियम का। नेक्स्ट है, यूनेस्को विश्व विरासत स्थल कंदेरिया महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? तो वो खजुराहो में स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इनमें से कौन सा जल में घुलनशील विटामिन है? तो वो विटामिन B1 है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा जल में घुलनशील विटामिन है? तो वो विटामिन B1 है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। प्राचीन संस्कृत ग्रंथ अष्टाध्यायी के लेखक कौन है? तो वह पाणिनि जो है अष्टाध्यायी के लेखक हैं। लिस्ट है, लाइन, डेजी, व्हील, लेजर और ड्रम इनमें से किसका प्रकार है? वो प्रिंटो का प्रकार है। नेक्स्ट है, इनमें से किस फीफा द्वारा 2021 फिल्म ऑस्कर अवार्ड इनको सम्मानित किया गया? नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा स्प्रेडशीट का उदाहरण है? तो वो स्प्रेडशीट का उदाहरण जो है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है स्प्रेडशीट का उदाहरण है। नेक्स्ट है, समर्थ योजना केंद्र सरकार के किस मंत्रालय द्वारा संचालित है? तो वो जो है वस्त्र जो संचालित है। नेक्स्ट है, भारत के इनमें से किस वायसराय ने निर्वाचित स्थानीय सरकारी निकायों के सृजन की पहल की थी? तो वो पहल की थी लॉर्ड रिपन जो पहल की थी। 1857 के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के दौरान कानपुर क्षेत्र ने अंग्रेज शासन का विरोध करना शुरू किया, जहां नाना साहब के स्थित महल के इसके मुख्यालय के रूप में प्रयोग किया गया, तो वो था बिठूर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये देखिए आप लोग का है, तो इसमें बोल रहा है उस संख्या का चयन करें जो संख्या 4 वाले फलक के नहीं है। तो 4 के विपरीत वाले फलक के विपरीत फलक पूछ रहा है, तो ठीक है। 4 का जो सटा हुआ 2, 1 नहीं होगा, 1 और इसके 3 भी नहीं होगा, ठीक है। और इसके सटा हुआ 5 है तो 5 भी नहीं होगा, ठीक है। तो राइट आंसर 6 हो जाएगा, ठीक है। विपरीत खोजना बहुत ही आसान है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, तीसरी स्कॉर्पियन वर्ग पनडुब्बी INS-10 कहाँ मार्च 2021 में नौसेना में शामिल किया गया था? तो वो करजन में शामिल किया गया था। नेक्स्ट है, कथन निष्कर्ष से, तो शिक्षक केवल लंबे लोगों से दोस्ती करता है, शिक्षक जो है। अच्छा, दूसरा है, टंडन बहुत लंबा है। टंडन एक शिक्षक का दोस्त है, ठीक है। टंडन जो है एक शिक्षक का दोस्त है, सही बात है। दूसरा, टंडन एक शिक्षक का दोस्त नहीं है, तो नहीं भी बोल रहा है और है भी। टंडन बहुत लंबा है, शिक्षक केवल लंबे लोग से दोस्ती करता है, तो टंडन बहुत लंबा है, तो ये जो है हो भी सकता है और नहीं भी पालन करता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता के बाद दूसरी पंचवर्षीय योजना के दौरान जर्मनी के सहयोग से किस इस्पात संयंत्र का स्थापना की गई थी? तो वो की गई थी राउरकेला और इस्पात संयंत्र का स्थापना की गई थी। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के इनमें से किस अनुच्छेद में नए राज्य के गठन, सीमाओं के फेरबदल इत्यादि संबंधित वर्णन किया है? तो अनुच्छेद 3 जो है वर्णन किया है। चलते हैं नेक्स्ट है, सागा 220 भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा निर्मित है, तो सागा 220 क्या है? तो सागा 220 जो सुपर कंप्यूटर है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट, वायुमंडल में तरित द्वारा किस गैस का स्थिरीकरण हो सकता है? तो वो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण हो सकता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। स्पेस एक्स ने जारी 2021 में एक बार में उपग्रहों को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करके एक नया रिकॉर्ड बनाया, तो वो 143 जो नया रिकॉर्ड बनाया। और आप लोग को करंट अफेयर पढ़ के जाना है, तो 2023-2024 करंट अफेयर पढ़ के जाइएगा। कार्ल लेडस्ट्रीन को इनमें से किससे के लिए जाना जाता है? तो वो रक्त समूह के वर्गीकरण के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट, उस द्वीप का नाम क्या है जहां नेल्स मंडेला को उनके 27 वर्ष की कारावास अवधि में से 18 वर्ष के लिए कैद किया गया है? तो कैद जो किया गया रोवेन द्वीप को जो कैद किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट है, इनमें से किस पर्यटन सक्रियते को भारत सरकार के पर्यटन एवं संस्कृति मंत्रालय द्वारा शुरू की गई स्वदेश
दर्शन योजना में शामिल नहीं किया गया है, तो वो पर्वतीय सर्किट को जो नहीं किया गया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में स्थित विश्व का प्रमुख शिप बैंकिंग केंद्र है? तो जलांग जो है वो बैंकिंग केंद्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट है कथन निष्कर्ष से, तो कथन धारणाएं है। तो हालांकि मुझे भारतीय फिल्म देखना पसंद नहीं है, फिर भी मैंने पीके को बहुत बेहद पसंद किया। ठीक है, तो धारणा क्या है? पीके एक भारतीय फिल्म है, सही बात है। पीके एक भारतीय फिल्म नहीं है, ये गलत है। तो केवल धारणा एक निहित करता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ज़्यादा परेशानी वाली क्वेश्चन नहीं था। ठीक है, यहाँ लेटर को जो है इस तरीके से लिखा जाता है। ठीक है, तो इसको जो है इस तरीके से लिखा जाएगा, तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा। ये आप लोग खुद आसानी से कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से नेक्स्ट सेट के साथ। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।